9 मार्च हफ्ते के दिन यानी आज के दिन यूएई में बहुत ज़्यादा बारिशें हुई, जिसकी वजह से एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है कि कल रात लोगों ने किसी ने अपने गाड़ियों के शीशे पर कपड़े बांधे, किसी ने कार्टन रखे, मुख्तलिफ चीज़ों से लोगों ने अपने गाड़ियों को कवर किया, जिसकी वजह से एक वॉइस भी इसके साथ वायरल हो रहा है कि मुमकिन मुमकिन मत जी। बहुत फ़नी वीडियो है, आप भी देखिए। ممكن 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 يجي مطر ممكن ليش هذا فوق ما في أي شيء معلوم في صوت يجي قر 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 فوق